तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चिकन के पकोड़े जो हैं वो बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। तो आप भी अपने घर में इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है आज। तो चलें रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किचन विद ग्रीज में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज जनाब जो हम आपके साथ रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं वो है चिकन पकोड़ा की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम एक प्यारा सा बाउल लेंगे। प्यारा सा बाउल मैंने ले लिया है और उसके बाद जो चीज़ मैंने लेनी है वो है चिकन। तो चिकन मैंने 1.5 पाव लिया है, ये बोनलेस है। तो मैंने छोटी छोटी बोटियाँ ये देखिए इस तरीके से मैंने काट ली हैं ताकि जल्दी गल जाए। और इसको मैंने अच्छे तरीके से पहले साफ़ किया, साफ़ करने के बाद वॉश किया। वॉश करने के बाद मैंने 1 टेबल स्पून इसके अंदर जो सिरका होता है वो मैंने लगा के इसको रख लिया था। तो इसको शामिल कर लेते हैं। सिरका मैंने इसलिए लगाया है ताकि ये बोटियाँ जो होती हैं वो अच्छे तरीके से गल जाएँ हमारी। तो इसके बाद जो मसाले हमने लिए हैं वो है 1 टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टेबल स्पून खुश्क धनिया और 1 टीस्पून मैंने नमक का लिया है और हाफ़ टी स्पून मैंने गरम मसाला लिया है और हाफ़ टी स्पून ही मैंने हल्दी ली है और 1 टीस्पून मैंने ज़ीरा लिया है। तो ये सारे मसाले भी हम इसके अंदर जो है वो शामिल कर लेते हैं। इस तरीके से आप कम या ज़्यादा मसाले अपने हिसाब से भी शामिल कर सकते हैं। तो इसके बाद ये मेरे पास लेमन का जूस है, ये मैंने 1 टेबल स्पून भर के ले लिया है। उसके बाद ये मेरे पास ऑयल है, ये भी मैंने 1 टेबल स्पून ही लिया है। ये देखें इस तरीके से ये भी इसके अंदर डाल लेते हैं। और ये है जी मेरे पास मैंने 4 चम्मच ये भर के मैंने ये लिए हैं बेसन के, तो इसको भी मैं शामिल करूँगी। और उसके बाद जो चीज़ है मेरे पास वो है सब्ज़ धनिया, तो इससे भी हम इसके अंदर इस तरीके से शामिल कर लेते हैं। तो चलें हाथ की मदद से हम जो मसाले हैं ये चिकन के अंदर इस तरीके से मिक्स कर लेते हैं ताकि मसाले अच्छे से सारी बोटियों के साथ लग जाएं। ऐसे आपने अच्छे तरीके से इसको जो है ना मिक्स कर लेना है ताकि कोई भी चिकन की बोटी ऐसे ना रह जाए कि जिसके साथ मसाला ना लगे। तो ये देखें बहुत ही अच्छे से लग गया, लेकिन अभी मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी शामिल करूँगी। तकरीबन ये देखें 1 टेबल स्पून के करीब ही करूँगी, ज़्यादा नहीं करना क्योंकि ये मसाले डले होते हैं इसके अंदर, तो ये फिर अपना पानी भी छोड़ देती हैं चीज़ें। तो ये देखें ये आपने करना है कि बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है इसको। इस तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखें ये हमारा जो है मिक्स हो चुका है और हमने इसको ज़्यादा देर के लिए मैं नहीं रखूँगी इसको हम साथ ही जो है अपनी कढ़ाई चूल्हे पर रखेंगे और उसके अंदर घी डालेंगे और इसको साथ ही हम बनाना शुरू कर देंगे। तो चलिए हम चूल्हे पर सबसे पहले कढ़ाई रख लेते हैं। तो देखिए मैंने घी को चूल्हे पर रख लिया था, तो मेरा घी जो है वो गर्म हो चुका है। तो इसके अंदर हम जो है चिकन पकोड़ा है वो इस तरीके से डालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसी तरीके से हम बाकी के पकोड़े भी डालते जाएंगे इस तरीके से। इंशाल्लाह ये बच्चों के फेवरेट होते हैं, बच्चे खाकर इनको बहुत ही खुश होंगे। बाकी के पकोड़े तो हम हर रोज़ घर में बनाते रहते हैं, तो ये हम जो है आज बच्चों के लिए स्पेशल बना रहे हैं। तो ये देखें बाकी के पकोड़े जो है मैं दूसरी बार डालूँगी, तो अब हम इन्हें अच्छे तरीके से गोल्डन करेंगे। तो आपने इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि जो आपने अपने चूल्हे की आँच है वो ज़्यादा तेज़ नहीं रखनी, आस्ता ही रखनी है ताकि पकोड़े जो है वो जले नहीं, क्योंकि ये चिकन है तो थोड़ा गलने में वक्त तो लगेगा, 2-3 मिनट लगेंगे इसको पकने में। तो आपने जो है वो जो आँच है चूल्हे की वो स्लो रखनी है ताकि आपके जो पकोड़े हैं चिकन के वो बहुत ही अच्छे तरीके से बनकर तैयार हों। तो अभी मैं इनकी साइड जो है गोल्डन होती है तो मैं चेंज करती हूँ। तो देखें माशाल्लाह जो चिकन के पकोड़े हैं वो उनकी एक साइड जो है अच्छे तरीके से चेंज, अपना एक साइड जो है वो गोल्डन हो गया। तो हम इनकी साइड जो है वो इस तरीके से उल्ट पुल्ट कर लेते हैं ताकि इनकी दूसरी साइड भी अच्छे तरीके से गोल्डन हो जाए। तो अभी हम इनको 2 मिनट या 3 मिनट हो गए, अभी 2-3 मिनट और रखेंगे ताकि ये अच्छे तरीके से अंदर तक पक जाए। तो अभी हम वेट करते हैं। तो देखें अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे चिकन के पकोड़े हैं ये देखें कितने अच्छे तरीके से ये गोल्डन हो चुके हैं। इनको तकरीबन मैंने 5 मिनट के लिए दोनों तरफ से रखा था, 2.5 मिनट एक तरफ से और 2.5 मिनट ही मैंने एक तरफ से। तो ये माशाल्लाह देखें
कितने अच्छे तरीके से, कितने खूबसूरत ये बनकर तैयार हुए हैं, बहुत ही क्रिस्पी हैं। अगर आप इनको और भी ज़्यादा क्रिस्पी करना चाहते हैं तो आप इनके अंदर कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो मैंने नहीं किया, मैं डिश आउट करती हूँ। तो ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कितने प्यारे हमारे जो पकौड़े हैं वो बनकर तैयार हुए हैं, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। व्यूअर्स, इसलिए मैं आपको ये घर की चीज़ें बताती हूँ ताकि आप आसानी के साथ बना सकें। तो मैंने इसीलिए कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल नहीं किया कि अगर आपके घर में नहीं है तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो ऐसे भी आपके ये देखें इतने क्रिस्पी बने हैं और अंदर से जूसी हैं, जो ऊपर से बहुत क्रिस्पी हैं। तो इंशाल्लाह बाकी के भी जो है मैं इसी तरीके से ही बनाऊंगी। तो जो बाकी के मेरे पास है मैं इसी तरीके से वो भी अपनी कढ़ाई के अंदर डाल लेती हूँ। तो चलें, बाकी के भी जो हमारे पास चिकन पकौड़ा है वो भी हम इसी तरीके से ही कढ़ाई के अंदर डाल लेते हैं ताकि ये भी अच्छे से फ्राई हो सकें और बहुत ही मज़े के बनकर तैयार हों। तो इंशाल्लाह जो भी खाएगा वो बहुत ही आज खुश होने वाला है खा के। तो आप इन्हें भी अपने घर में इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान तरीके से ये बने हैं, कोई मुश्किल नहीं है। तो इसी तरीके से डाल लेते हैं। तो देखें अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरीके से हमने पहले पकोड़े जो हैं वो गोल्डन किए हैं, इसी तरीके से ही मैंने बाकी के पकोड़े भी डाल के तो इनको अच्छे तरीके से गोल्डन कर लिया। तो अब सब पकोड़े मैं कढ़ाई के अंदर से इस तरीके से ही निकाल लूँगी और ऐसे 1 मिनट के लिए रखूँगी ताकि जितना भी ऑयल है इनके अंदर एक्स्ट्रा वो सारा नीचे की तरफ चला जाए और फिर हम पकोड़े जो हैं उनको डिश आउट कर लेते हैं। तो देखें, इसी तरीके से ही हम सारे पकोड़े डिश आउट कर लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। देखें तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं पकोड़े कितने अच्छे तरीके से बनकर तैयार हुए हैं। आप इनको अपने घर में इसी तरीके से बनाएंगे तो इंशाल्लाह बहुत ही मज़े के बनेंगे। आप इनको जो है चटनी, मीठी की चटनी के साथ खाएंगे तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। आप चाहें तो पुदीने की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। तो उसका जो लिंक है मैं नीचे अपने वीडियो के नीचे दे दूँगी, तो आप वहाँ पर जाकर आप मेरी वीडियो को, चटनी की जो वीडियो है उसको ओपन कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमें दुआओं में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।